हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजय और स्वागत है आपका मेरे चैनल यानी हेमसन फोटोग्राफी में। आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं माइक्रो फोटोग्राफी के बारे में बताऊंगा और कुछ पिक्स क्लिक करूंगा और कुछ वीडियो भी डालूंगा। और वो मैंने फ़ोन से बनाया है, फ़ोन के लेंस से वीडियो बनाया है। लेंस एक्चुअली मैंने परचेज किया है और उस लेंस से फ़ोन पे फिट करके मैंने फ़ोटोग्राफी क्लिक की हैं। और कैसे मैंने फ़ोटो क्लिक की, कैसे मैंने वीडियो शूट किया है, सारा कुछ मैं बताऊंगा। इसके लिए आप मेरा पूरा वीडियो देखें और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमें कमेंट करके बताइए, और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और हाँ, इस लेंस को परचेज करना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। और मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी फॉलो करो। तो चलो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।